तो जो भी ट्रिमर हम लोग यूज करते हैं वो जब खराब हो जाता है तो बनाना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि इसका जो ये किट है ना, ये किट खराब हो जाता है, जल जाता है। जैसा कि इस ट्रिमर का किट देख रहे हैं, ये जल गया है मेन पावर सप्लाई वाला। पावर सप्लाई को चेंज करना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि ऐसा वाला किट मिलता नहीं है, और दूसरा इसमें फिक्स आएगा नहीं। तो हम लोग का जो ट्रिमर है ये खराब हो जाता है, फेंकना पड़ता है। तो इसके लिए एक आसान तरीका है कि इस ट्रिमर को खोलना है और उसके बाद से इसका जो मोटर है इसमें 2 वायर कनेक्ट कर देना है। जैसा कि आप देख रहे हैं, ऐसे 2 वायर कनेक्ट करना है और बाहर निकाल देना है, और बाहर निकाल के उसमें एक डेटा केबल ऐड कर। इस डेटा केबल को जैसे ही किसी भी अडाप्टर में लगाएंगे तो ये मोटर चलना शुरू हो जाएगा। उसके बाद से आपका ट्रिमर अच्छे से काम करेगा। चलिए चेक करके दिखाते हैं। डेटा केबल को एडाप्टर में डाल दिया, अब इसको बोर्ड में लगाते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं पूरा एकदम फास्ट चल रहा है। तो इस तरह से आप किसी भी ट्रिमर को रिपेयर कर सकते हैं अच्छे से, वो भी एकदम आसान तरीके से। ऐसे और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।